क्या आप भी सूखी खांसी और धसके वाली खांसी से परेशान हैं? सभी प्रकार के अंग्रेजी और देसी नुस्खे यूज कर लिए लेकिन किसी से कोई असर नहीं है। तो चिंता मत कीजिए, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसे सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ जो आपको इन प्रकार सभी प्रकार की खांसियों से आराम देगी। इस सिरप का नाम है आस्थाकाइन डीएक्स। ये 100 रुपये में आपको आसपास किसी भी मेडिकल स्टोर पर बड़े आराम से मिल जाएगा। इस सिरप को 10 ml दिन में 3 बार गर्म पानी के साथ लेना है खाने के बाद, जिससे आपको खांसी में बहुत ही आराम मिलेगा। और बाकी की ऐसी ही मेडिकल इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल मेडिक्रैकर्स को फॉलो करें। थैंक यू।